अक्सर एक लड़की की जिंदगी में दो पहलू होते हैं, पहला खूबसूरत और दूसरा बहुत ज्यादा खूबसूरत, और तीसरा भी होता है जो मैंने बताया नहीं। तीसरे का नाम है बेवफाई। और बेवफाई और बहुत ज्यादा खूबसूरत के बीच में एक सड़क होती है, जिस सड़क का नाम होता है शक। और एक लौंडा बर्बाद हो जाता है एक लड़की पे शक करके जब वो शक सही निकलता है, और एक लौंडा तबाह बर्बाद पागल सब हो जाता है जब वो शक गलत निकलता है।